Good morning dear students, today in this class we will discuss about writing section. During your exam time, in this section you will get story, application, letter and paragraph also. So let's start. Today I am going to tell you about story and paragraph also. In your today class we will write a story and a paragraph also. So let's start. Take a look on this blackboard. I am going to write. You will also do in your notebook. The dove and the pea. The dove and the bee. This is your story name, so you will do it in capital letter. Let's start. Once there was a bee. It was thirsty. It went to a river. It went to a river. It began to drink water. It began to drink water. The river was in flood. The river was in flood. Now I am going to explain these sentences in the translation. Once there was a bee. Ek bar kya thi? Ek bee thi, yani madhumakhi thi. It was thirsty. Wo bahut pyasi thi. It went to a river. वो एक नदी के पास गई या नदी के नजदीक गई. It began to drink water. Here look began means we always write a story in past tense. Okay? It began to drink water. वो क्या करती है? पानी पीना शुरू करती है. The river was in flood. The river. अब जो river थी was in flood. वो अपने पूरे बहाव में थी. The bee fell into the water. Its life was in danger. A doe a doe saw it. See, pick up a dry leaf. See, drop it near the bee. Drop it near the bee.
The bee got. The bee got on the leaf. And flew away. And flew away. Now the bee fell into the water. जो bee थी वो fell, गिर गई थी into the water, पानी के अंदर, by the flow of the river, जो पानी का बहाव था उसके अंदर. Its life was in danger. जो उसका जीवन था वो खतरे में था. A dove saw it. एक डव जो पाता था उसने उसको देखा. See picked up a dry leaf. So उसने क्या किया? Pick up a dry leaf. उसने एक सूखा पत्ता लिया. See drop it near the bee. उसने उसको drop किया यानी फेंक दिया near the bee. मधुमक्खी के पास. The bee got on the leaf and flew away. अब बी ने क्या किया? Got on the leaf. जो बी थी वो लीफ पत्ते के ऊपर आ गई निकल के एंड फ्लू अवे और वो उड़ गई. सो दिस पैराग्राफ इज फिनिश हियर. नेक्स्ट वी विल स्टार्ट. वन डे द बी साय हंटर. वन डे द बी साय हंटर He was aiming at the same dove. He was aiming at the same dove. The bee flew to him. Flew. To him it stung him on his hand. On his hand the gun went off. The gun went off. But the hunter missed his aim. But the hunter missed his aim. The dove heard the sound. Heard the sound. See, flew away. Moral is do good, have good. Do good, have good. So students, this story you will do in your notebook. Next para Hindi translation is one day the bee saw a hunter. एक दिन बी ने क्या देखा? एक हंटर को देखा, शिकारी को. ही वॉज एमिंग एट द सेम डव. ही वॉज एमिंग, एमिंग मीन्स निशाना लगाना किसी चीज पे. एट द सेम डव, जो सेम पाकता था यानी उसी पाकते पर निशाना लगा रहा था. द बी फ्लू टू हिम. द बी फ्लू टू हिम, बी ने क्या उसे फ्लू, वो उड़ी टू हिम उसके ऊपर. इट स्टंग हिम ऑन हिज हैंड. उसने स्टंग यानी स्टंग मीन्स होता है डंक लगाना. हिम ऑन हिज हैंड, उसके हाथ पर डंक लगाया यानी उसको काट खाई.
द गन वेंट ऑफ, जो गन थी वो चल गई, बट द हंटर मिस हिज एम, और हंटर ने क्या कर दिया, मिस कर दिया, वो अपना निशाना चूक गया. द डव हियर द साउंड, और डव ने जो हियर कर लिया, सुन लिया जो साउंड, गन जो गोली चली उसकी आवाज को, सी फ्लू अवे, और वो उड़ गई. मॉरल, डू गुड हैव गुड. ऑल्सो डू मॉरल, डू गुड हैव गुड मीन्स कर भला तो हो भला. इफ यू विल डू बेटर गुड फॉर अदर्स, सो यू विल ऑल्सो रिटर्न बैक गुड फॉर यू. राइट दिस पैराग्राफ ऑल्सो इन योर नोट बुक. हाउ यू विल राइट, बिफोर गोइंग टू स्टार्ट, फर्स्टली यू विल राइट इट्स टाइटल इन कैपिटल लेटर. इट्स टाइटल इज ए विलेज फेयर, इसका मीनिंग होता है एक गाँव का मेला. सो आई हैव ऑलरेडी मेंशन फुल पैराग्राफ हियर. What will you do? You have to just try to understand. Last year I went to see a fair. Last year, here somebody is saying, explaining about himself or herself. He last year I went to see a fair. Last year means पिछले साल I went to see a fair. मैं एक मेला देखने के लिए गया था. It was या गई थी. It was held in a village. It was held. वो आयोजित हुआ था इन ए विलेज, एक गांव में. वी वर थ्री फ्रेंड्स, वी वर थ्री फ्रेंड्स, हम तीन मित्र थे. वी रोड ऑन अवर बाइसिकल्स, वी रोड, हमने, हम सवार हो गए ऑन अवर बाइसिकल्स, अपनी साइकिलों पर, एंड स्टार्टेड फॉर द फेयर, और मेले के लिए निकल पड़े. दिस इज योर फर्स्ट पैराग्राफ which you will finish here. After that you will start next paragraph from next line. आप दूसरा paragraph जब लिखोगे तो उसे next line से start करोगे. ये paragraph आपका यहीं पर finish हो जाता है. Many people were going to the fair. Many people, बहुत सारे लोग were going to the fair. वो भी मेला attend करने के लिए मेले में जा रहे हैं. Some people were going in block cars. Some people, कुछ लोग वर गोइंग, वो जा रहे थे इन बुलॉक कार्ट. बुलॉक कार्ट मीन्स बैलगाड़ी, वो जो उसकी गाड़ी होती है, आपने देखा होगा इन मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स, दोज दे आर बिलोंग टू लोकल एरिया, दे इजीली अंडरस्टूड व्हाट इज बुलॉक कार्ट. जो बैलगाड़ी होती है उसके पीछे जो गाड़ी होती है उनमें बैठकर. अदर्स वर वॉकिंग ऑन फुट, अदर्स वर वॉकिंग ऑन देयर फुट, अदर्स, और दूसरे क्या कर रहे थे, उनके फुट यानी पैदल चलकर वो जा रहे थे. स्टिल अदर्स वर गोइंग ऑन बाइसिकल्स, कार एक्सेट्रा. स्टिल, इसके अलावा अदर्स वर, और भी लोग थे जो किस पर सवार होके, अपनी साइकिलों पर, कार्स एंड अदर व्हीकल्स दे आर ऑल्सो यूजिंग, उन उसके थ्रू दे आर अटेंडिंग द फेयर. नेक्स्ट इज ए कूल ब्रिज वॉज ब्लोइंग, ए कूल ब्रिज, कूल मीन्स ठंडी, ब्रिज मीन्स एयर, was blowing, वो बह रही थी, चल रही थी ठंडी हवा. ग्रीन फील्ड्स लुक्ड ब्यूटीफुल, और जो ग्रीन फील्ड्स थे, खेत थे, वो बड़े ही सुंदर दिखाई दे रहे थे. दो स्टूडेंट्स ऑल्सो बिलोंग टू विलेज, दे नो वेरी वेल अबाउट द विलेज कल्चर विच इज वेरी ब्यूटिफुल एंड वेरी फ्रेश, सो दे आर ऑल्सो डिस्क्राइबिंग हेयर अबाउट ए विलेज कल्चर, हाउ इट्स लुक, how the field looks there, how the they are getting fresh air also. Now paragraph number 3rd which you will start. At last we reached the fair, at last we reached the fair, ant mein we reached the fair, hum mele mein pahunch gaye. There was a great rush, wahan par bahut sari bheed thi. Rush means bheed, mele ke andar bahut sari bheed thi. Men, women and children had come to see it. Men, women, यानी और बच्चे सभी उस मेले को अटेंड करने के लिए, उसे देखने के लिए आए हुए थे. Children were buying toys. Children were, और जो बच्चे थे, you know very well about that, जो बच्चे होते हैं they are very keen interesting in toys. So there also children were buying toys. जो बच्चे थे वो toys purchase कर रहे थे. Women were buying bangles, और जो वुमेन थी, जो लेडीज थी, they were buying bangles. वो क्या कर रही थी, औरतें वो परचेज कर रही थी, खरीद रही थी bangles, चूड़ियां. Next is
चिल्ड्रन वर एंजॉइंग ए राइड इन द स्विंग. चिल्ड्रन वर और जो बच्चे थे एंजॉइंग वो आनंद ले रहे थे ए राइड इन द स्विंग. स्विंग मीन्स झूला, जो झूले की राइड सवारी थी झूले का वो आनंद उठा रहे थे. द फेयर वॉज फुल ऑफ लाइफ, जो फेयर था वो कंप्लीट फुल ऑफ लाइफ यानी उसमें वी आर डूइंग लॉट ऑफ एंजॉय, वो कंप्लीटली जीवन से भरा हुआ था. मीन्स दे आर लुकिंग देयर लॉट ऑफ सीन इन द फेयर विच दे आर एंजॉइंग. वी एंजॉय इट वेरी मच. आफ्टर दैट वी एंजॉय इट वेरी मच मीन्स वी एंजॉय दैट फेयर वेरी मच. हमने बहुत सारा वहां पे आनंद लिया मीन्स हमने खूब एंजॉय किया. इन इवनिंग वी केम बैक. इन इवनिंग इवनिंग शाम के समय वी केम बैक, हम वापस आ गए. नाउ स्टूडेंट्स यू विल कंप्लीट राइट दिस पैराग्राफ एंड दिस स्टोरी ऑल्सो टूडे इन योर होमवर्क. बट डोंट फॉरगेट टू डू योर वर्क इन नीट एंड क्लीन हैंड राइटिंग. थैंक यू स्टूडेंट.